मुझे ऐसा लगता है ये जनरेशन जो आजकल की युवा पीढ़ी है वो स्पिरिचुअलिटी को अपनाना तो चाहती है। वो चाहती है कि स्पिरिचुअल हो जाए, परमात्मा से कनेक्ट करे, जो आजकल की नई जनरेशन है। परंतु उसको रूढ़िवादिता से काफ़ी डर लगता है। ये जो हमने ये डर बना रखा है, ऐसे करो नहीं तो ऐसे हो जाएगा, इस दिन ये करना चाहिए, इस दिन ऐसा करना चाहिए। ये जो हमने फ़ियर बना रखा है अपने मन में, साथ-साथ हम अपनी पीढ़ी को भी वही सारी चीज़ें ट्रांसफ़र कर रहे हैं। प्रॉब्लम हमारी यूथ को इससे है, वो अपने मूल्यों को अपनाना तो चाहते हैं, लेकिन उनके अंदर एक इमोशनल मैच्योरिटी है। वो अध्यात्म के साथ-साथ उनके अंदर तर्क भी है। वो बेवकूफ़ नहीं है कि आप ईज़िली उन्हें कुछ भी समझा दोगे और वो समझ जाएँगे। क्योंकि जैसे-जैसे जनरेशन हमारी हमारी युवा पीढ़ी एजुकेटेड हो रही है, ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेट हो रही है, तो उनके अंदर स्पिरिचुअलिटी के साथ-साथ तर्क की भावना भी है। तार्किक रूप से भी वो लोग डेवलप हैं, इसलिए हम उन्हें मूर्ख नहीं बना सकते हैं। और हमारा अध्यात्म कभी भी मूर्ख बनाने की बात नहीं करता। आप गीता उठाकर देखिए, आप उसकी बातें कभी नहीं काट सकते हैं, बहुत साइंटिफिक बातें कही गई हैं। इसलिए मुझे ऐसा नहीं लगता है कि आजकल की युवा पीढ़ी स्पिरिचुअलिटी नहीं अपनाना चाहती है। अरे वो तो तैयार बैठी है, लेकिन हमने क्या किया है, हमने उनको कई बंधनों से जकड़ दिया है कि तुमको अगर अध्यात्म अपनाना है तो तुम्हें इस मार्ग से चलना पड़ेगा, तुम अगर आध्यात्मिक हो तो तुम्हें यही रास्ता पकड़ना पड़ेगा। स्वामी विवेकानंद ने भी यही बोला था कि दुनिया